हेलो फ्रेंड्स ताजा एवन मनोरंजक खबरों के लिए प्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के बराबर में जो घंटी का निशान है उस पर क्लिक कर लेंगे तो सभी वीडियो आपको मिलते रहेंगे आप सभी को उना वो समबसर दो हजार पच्छतर की धिर सारी शुपका मनाई यह जो सुरिये उदय हुए हैं यह एक नई सुबह के साथ और बार में मुझे मैसूस हो रहा था कि यह उदय भी हमारी लोग सभा से हो रहे है ऐसा वो उदर लोग सभा है मैं वहां का सांसा दूँ आज समझ में आया सुबह सुबह जगेंगे तो बहुत कुछ समझ में आता है और चैत्र के पंदरा दिन बीट गए हैं एक ऐसा नव वर्स जिसके लिए प्रकृति स्वागत करके तयार है अगर हम इसको दूसरे शब्दों में कहें तो धर्ती ओड़े पीली चुनरी स्वागत में तयार खड़ी धर्ती ओड़े पीली चुनरी स्वागत में तयार खड़ी है मेरी माँ इस नौरा तर में फूल सजाए थाल खड़ी किसने कहा हम भूल गए मेरी माँ हर वर्स सिंगार करे है इस नौर वर्स के पहले दिन से गगरी पर तो जो भी जमें सदियां से ये मना आती है आई बस हम को वो याद है करना यही है जम्बू दीप आर्या वर्त का नौ वर्श कबंदा इसको हर दम याद है कर अर्ये ही मासे राम जनम ले हो रामा चैता महीना मा एही मासे राम जनम ले हरे प्रकृती भी सजिके अस्वागत करे है गली गली मेरा गोली भरे है अर्ये ही मासे एही मासे हो एही मासे राम जनम ले हो रामा चैता महीना पहले ही बच्चों ने गादिया है साधयती संसकार भारती और उस भाव के साथ मतलब हमको ऐसा लगता है कभी कभी मुझे भी लगा कि मैं भूल गया क्या नया साल क्योंकि लगता तो था कि भूल गए लेकिन फिर लगा कि कैसे भूल गए हमारा तो आज के कल ही रात से मा, मेरी मा भी अभी अज शाम तक उसके पास जाना है क्योंकि वो गगरी सजाई रही है, हर सार से नौरात्र करती है बस हम ही भूल गए कि यही नया साल है एक आत्मी हमसे बोला था यह करते दिसंबर को कि हमारी काड़ी लड़ गई है, जरस है, सुच्छो साब से बोल दो, छोड़ दे हमके जा कहा रहे थे, बोले हम हैपी नीविर बनाने जा रहे थे हमने कहें, जोने मौसम में प्रकृती ही नहीं स्विकार करती काड़ी से काड़ी ठुक जा, दिखती ही नहीं है सृष्टी स्रिगार कर रही है, हमके बोल स्वागत कर दें, यहीं बहुत है क्योंकि यह संस्कार बारती है हेलो फ्रेंट्स, ताजा एव मनुरंजक खबरों के लिए प्रू मीडिया चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के बराबर में जो घंटी का निशान है उस पर क्लिक कर लेंगे तो सभी वीडियो आपको मिलते रहेंगे दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेर करना बिलकुल न बुलें